क्या आप जानते हैं जापान में पहली बुलेट ट्रेन की शुरुआत आज से 60 साल पहले हुई थी और चाइना में पहली बुलेट ट्रेन की शुरुआत आज से 20 साल पहले हुई थी। लेकिन भारत में आज भी वंदे भारत ट्रेन को ही बुलेट ट्रेन का दर्जा दिया जाता है। क्या वंदे भारत ट्रेन सच में एक बुलेट ट्रेन है या नहीं, चलिए जानते हैं। दोस्तों, भारत जापान के मदद से मुंबई से अहमदाबाद के बीच बुलेट ट्रेन चलाने वाला है। भारत में चलने वाली बुलेट ट्रेन कुछ ऐसी दिखेगी। इस ट्रेन की अधिकतम स्पीड 320 किलोमीटर प्रति घंटा होगी। आपके जानकारी के लिए बता दें, बुलेट ट्रेन की न्यूनतम स्पीड 250 किलोमीटर प्रति घंटा होगी। वहीं वंदे भारत ट्रेन की अधिकतम स्पीड ही 180 किलोमीटर प्रति घंटा है। इसीलिए वंदे भारत ट्रेन को बुलेट ट्रेन नहीं कहा जा सकता। इसमें से आपकी फेवरेट ट्रेन कौन सी है, कमेंट करके जरूर बताएं।